गुड मॉर्निंग डियर मॉडर्न स्टार्स, हाउ आर यू? आई एम फाइन, आई होप यू विल बी ऑल्सो फाइन। पे अटेंशन हियर, योर कंप्यूटर टीचर श्वेता तिवारी। सो स्टूडेंट, टेक योर कंप्यूटर बुक एंड ओपन चैप्टर 3, ओके? एंड चैप्टर नेम इज टूल्स ऑफ वर्ड प्रोसेसर। सो टुडे यू विल ओपन पेज नंबर 30, ओके? बिकॉज टुडे आई विल एक्सप्लेन using thesaurus. Okay students, so in addition to the spell checking and grammar checking tools that Microsoft Word offers, there is also the word thesaurus we can take advantage of to improve our documents. Okay, यानी कि हम अपने thesaurus के through हम अपने documents को और भी ज़्यादा improve कर सकते हैं. Using the thesaurus you can find synonyms. Okay, बहुत सारे synonyms मिलते हैं जो सेम मीनिंग रखते हैं, ठीक है? एंड एंटोनिम्स ऑल्सो, अपोजिट मीनिंग वाले भी वर्ड्स मिलेंगे. यू डू नॉट नीड टू गेट अ बुक ऑफ द सेल्फ और लीव द स्क्रीन यू आर लुकिंग फॉर अ परफेक्ट वर्ड. परफेक्ट वर्ड के लिए ज़रूरी नहीं कि आप स्क्रीन को लेफ्ट करें, ओके? एंड यूजिंग थिसोरस यू विल यूज सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स वर्ड्स, ओके? बिकॉज दिस फैसिलिटी प्रोवाइड एमएस वर्ड, ओके? सो एमएस वर्ड हैज़ मैनी एडवांस फीचर्स विच मेक डॉक्यूमेंट क्रिएटिव, इट मीन्स एट्रेक्टिव, ओके? एट्रेक्टिव बनाता है डॉक्यूमेंट को. सो स्टूडेंट्स, हाउ टू यूज थिसोरस? फर्स्ट सिलेक्ट द वर्ड इन योर डॉक्यूमेंट दैट यू वॉन्ट टू फाइंड सिनोनिम्स और एंटोनिम्स. फर्स्टली यू विल सिलेक्ट वर्ड, अ वर्ड, ओके? फर्स्टली यू विल सिलेक्ट अ वर्ड टू यूज सिनोनिम वर्ड और एंटोनिम्स वर्ड, ओके? यानी कि आपको सबसे पहले एक वर्ड को जो है सिलेक्ट करना होगा जिसका आप सिनोनिम चाहते हैं या एंटोनिम चाहते हैं, ठीक है? इट मीन्स उसका जो है सेम मीनिंग वर्ड चाहते हैं या फिर आप अपोजिट मीनिंग वाला वर्ड चाहते हैं. नेक्स्ट क्लिक ऑन रिव्यू टैब ऑन द रिबन, ओके? आफ्टर सिलेक्टिंग यू विल क्लिक ऑन रिव्यू बटन ऑन द रिबन. नंबर 3, क्लिक ऑन थिसोरस ऑप्शन फ्रॉम द प्रूफिंग ग्रुप, ओके? To insert or copy a word from thesaurus, control plus click the word in the thesaurus list, then click copy or insert. Next, to explore related words, double click any word in the thesaurus list to see synonyms for that word. It means you will double click, ओके, एनी वर्ड इन द थिसोरस लिस्ट टू सी सिनोनिम्स फॉर दैट वर्ड, ओके? एंड सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स बोथ है, ओके? बोथ. नेक्स्ट, और यू कैन लुक अप अ वर्ड क्विकली इफ यू राइट क्लिक एनीवेयर इन योर डॉक्यूमेंट एंड देन क्लिक सिनोनिम ऑन द शॉर्टकट मेनू. यू कैन यू इफ यू सी अ वर्ड यू लाइक इन द लिस्ट, click it to replace the original word, okay? Then you will and you can click selected a word to replace typed word, okay? So students, next you will open page number 32, okay? So today you will solve exercise number 3, it means true false, okay? So write T for true and F for false statement. So first sentence is tabs and groups are parts of the ribbon. Okay, yes, ribbon का part है, tools आपके tabs. Tabs भी कहाँ आता है? Okay, okay. Next, you can select a text only by the mouse. No. Okay, you will select, you can select with the help of keyboard also with mouse, okay? And it means you can use mouse and keyboard to select
any word, any sentence, okay, any text, okay students. So this is false. Second is false. Okay, next, clipboard group makes a task makes the task harder. No, easy banata hai. Okay, so this is false. Okay, next, paste and cut commands are used to save the text in a document. No, paste and cut commands you will use to move text from one place to another place, not save the text in a document. Okay, it means paste and cut commands are used to save the text in a document. Cut command से क्या होता है, सिर्फ text को हम move करा सकते हैं, उसको हम document में save नहीं करते, वो हम save option से save करते हैं, ठीक है. So this is false. Next है red baby underline. Okay, green underline and red underline. So red underline is used for spelling error and green underline is used as a grammatical error. Okay, to find out grammatical error. So a red baby underline appears to indicate possible grammatical errors. No, this is false, because red underline indicate spelling error, not grammatical error. So this is false. Next, what do you mean by word processor? Means word processor kya hai? So answer is, word processor is an application software that helps us to type, format and edit text. ओके, यानी कि वर्ड प्रोसेसर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जो कि क्या करता है, दैट हेल्प्स अस, जो कि हमारी मदद करता है टाइप करने में, फॉर्मेट करने में और टेक्स्ट को एडिट करने में. ओके, सो दिस इज आंसर नंबर वन. एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू इज, हाउ डू यू करेक्ट द स्पेलिंग एरर्स इन एमएस वर्ड. इट मीन्स हम एमएस वर्ड में स्पेलिंग एरर को कैसे करेक्ट कर सकते हैं. ओके, कैसे करेक्ट करते हैं, हाउ डू यू करेक्ट द स्पेलिंग एरर्स इन एमएस वर्ड. सो स्टूडेंट, आंसर इज आंसर नंबर टू. ओके, फर्स्टली पॉइंट नंबर वन, क्लिक ऑन द रिव्यू टैब. नंबर टू, क्लिक ऑन द स्पेलिंग. ओके, सो यू विल ओनली स्पेलिंग ऑप्शन, ठीक है, नॉट ग्रामर ऑप्शन. ओके, so click on the spelling option from roofing group. Okay, you will write, click on the spelling option from roofing group. Okay, number third, roofing group. Okay, number third, choose the required word from the list and click on change button. Okay, यानी कि फर्स्टली आप क्या करेंगे, फर्स्टली यू विल क्लिक ऑन रिव्यू टैब, देन यू विल क्लिक ऑन स्पेलिंग ऑप्शन फ्रॉम रूफिंग ग्रुप, देन यू विल क्लिक ऑन चेंज बटन टू चेंज रिक्वायर्ड वर्ड. ओके, टू चेंज टाइप्ड वर्ड इनटू रिक्वायर्ड वर्ड फ्रॉम द लिस्ट. ओके स्टूडेंट्स, सो इट्स इनफ फॉर टुडे क्लास. हैव ए नाइस डे एंड टेक केयर योरसेल्फ.